हेलो फ्रेंड्स, गोटे पक्षी 35 दिन अंधार रहिले ग्रामवासी जानतु कहीं ता आगु आपण जदि आम चैनल को नया आसती ताहले प्लीज सब्सक्राइब करेंगे। आपण मैंने देखुंत हेल्ले सब्सक्राइब करना कह जाए मनीष जदि चाहे तेबे मानविकता माध्यम से समग्र दुनिया को आहुरी सुंदर कर ठीक यही कथा को प्रमाण कर देखाई तमिलनाडुर शिवगंगा जिलावासी जोठारे एक पक्षी समग्र गाँ 35 दिन अंधार रही। प्रकृत कथा है शिवगंगार स्ट्रीट लाइट जो स्विच बोर्ड रे चलुला सेठारे एक पक्षी अंडा देथिला। लोक माने भोज करथिले जदि स्विच बोर्ड व्यवहार करा जाए तेबे पक्षीर अंडा फाटी जिवो। यह देखि पूरा गाँ स्थिर कला जे अंडा फुटिबा पर्यंत स्विच बोर्ड व्यवहार कराइब नहीं। लॉकडाउन रो प्रथम दिन में ग्रामवासी यह जानवाक पाई जेतेबेले लोक माने बसा को निरीक्षण कले सेथिरे 3टी नील एवं गोटे सबुज अंडा थिबा देखिबा पाई। जड़े व्यक्ति गाँवर व्हाट्सएप ग्रुप रे पक्षी बसार फोटो शेयर करथिले। एहा परे व्हाट्सएप ग्रुप व्यवहारकारी माने स्थिर कले जे अंडा न फुटिबा पर्यंत गाँव में लाइट जलिब नहीं। तेणु गाँ को 35 दिन अंधार रखागला। सूचना अनुଯାयी पंचायत सभापति एच कालेश्वरी यही अभियान में भाग नहीं। तेबे गाँवर किछि लोक यही निष्पत्ति को विरोध करथिले। पक्षी एवं अंडा पाई गाँ को अंधार रखापी से राजी हो नथिले। मात्र परे ग्रामवासी ए बाबद एक बैठक करथिले। एथिरे समस्त लाइट बंद करने को राजी होइथिले।